आवाज़ आ रही चर, जैसे मान लो कुछ ढीला हो गया है। हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज मी योर ब्रदर दानिश। तो भाई होप करता हूँ सारे भाई बढ़िया हो गए, मैं बहुत बढ़िया हूँ। तो आज की जो वीडियो का टॉपिक रहने वाला है वो ये रहने वाला है कि मैंने BS6 स्प्लेंडर लेकर गलती कर दी क्या, क्योंकि अभी वो चली है कुछ 5-5.5 हज़ार किलोमीटर। मैं नीचे आपको एग्जैक्टली दिखा दूंगा कितने किलोमीटर रन हो चुकी है। और सर्विस उसकी मैंने एक कराई थी ऑथोराइज सर्विस सेंटर से और दूसरी कराई थी मैंने शिव उस्ताद जी से। तो तीसरी सर्विस का टाइम आ चुका है बिकॉज मैं जाने वाला हूँ कहाँ, मैं जाने वाला हूँ छोटी सी लॉन्ग राइड। छोटी लॉन्ग राइड मतलब कि होगी अराउंड 300-350 किलोमीटर की एक साइड, मतलब कि आना जाना हो जाएगा करीब 600-700 किलोमीटर। सो गाइज मैं छोटी सी राइड प्लान कर रहा हूँ और वो उसके बारे में आपको जल्दी बता दूंगा। तो आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि प्रॉब्लम आ कैसे रही है। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बात की थी वॉल क्लियरेंस के बारे में, तो आज जो है मैं आपको वो चीज़ दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप उस चीज़ को फील करोगे। तो गाइज स्टे ट्यून, बिल्कुल भी स्किप मत करना। फटाफट चलते हैं नीचे, मोटो ब्लॉक सेटअप लेके जाऊंगा बिकॉज मेरे को ऑयल भी खरीदना है और एक छोटे मोटे काम भी है वो भी निपटाने, और इसी बहाने जो वॉल क्लियरेंस की जो आवाज़ होती है, मतलब जो ज़्यादा बढ़ने की वजह से जो आवाज़ क्रिएट होती है वो भी आपको सुनाऊंगा, तो आपको बेहतर समझ में आएगा इस वीडियो के अंदर। तो बिल्कुल भी स्किप मत करना, काफ़ी ज़्यादा अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है। तो स्टे ट्यून गाइस, मिलता हूँ फटाफट से नीचे। पहले आपको आवाज़ सुनाता हूँ बाइक की, इस टाइम आवाज़ कैसी आ रही है, किलोमीटर चेक कराता हूँ, देन मोटो ब्लॉक करेंगे। गाड़ी थोड़ी हीट होगी, उसके बाद मैं आपको आवाज़ सुनाऊंगा कि इंजन की ऐसी हीट कैसी आ रही है और आवाज़ जो है वो कैसी आ रही है। स्टे ट्यून, ठीक है। A few moments later. बोल रहे थे कि भाई अपनी डोमिनार पे तुम पीला कर लेना, पीला ब्लैक का अच्छा कॉम्बिनेशन आएगा। तो मैंने फिलहाल करा लिया था, तो मैंने सोचा इसकी किसी वीडियो में कवर करूंगा, बाकी इसी वीडियो में कवर करके दिखाया था आपको। देखो कुछ ऐसी लुक दे रही है अपनी राइनो। फिलहाल बच्चों ने कवर फाड़ दिया तो उसको नया लेंगे बाद में, फिलहाल इसको खड़ी रहने तो गंदी हो रही है। बाकी चलते हैं अपनी BS6 खुशी के पास। तो खुशी ये खड़ी, ये भी गंदी हो रही है। दरअसल क्या होता है, ज़्यादा बाइक होने का ये डिसएडवांटेज होता है कि आप केयर ढंग से नहीं कर पाते हो, खड़े खड़े जो है गंदी होती थी, कभी ये चलाओ कभी वो चलाओ। तो अभी क्या है कि सीन, मैं आपको पहले किलोमीटर चेक कराता हूँ कि किलोमीटर हुए 4741, ये देख सकते हैं आप। 4741 किलोमीटर रन हो चुकी है। बाइक की कुछ हालत ऐसी है, इसको लॉन्ग राइड पे, मतलब कि छोटी सी राइड है वो मैं जाने वाला हूँ, तो मैं उसके लिए तैयारी कर रहा हूँ। तो सर्विस भी इसकी करानी है, मैं सोच रहा हूँ सर्विस करा के ही जाऊँ। और बाकी एक जो आवाज़ आ रही है वॉल क्लियरेंस बढ़ने की वजह से, वो भी आपको सुनाता हूँ। पहले आवाज़ आप अभी सुनो। तो गाइस अभी आवाज़ कुछ ऐसी है, और ये FI बाइक है जिसकी वजह से RPM थोड़ा सा इसका मतलब चलता है कुछ 1300-1400 चलता है RPM। बाकी अगर कार्बोरेटेड होती है तो 1950 RPM चल जाता है, जिसमें थोड़ी आवाज़ दिक्कत करती है। बट इसमें थोड़ा सा हाई RPM मिलेगा आपको नॉर्मल स्प्लेंडर कार्बोरेटेड से, ठीक है। अच्छा बात करो इंजन की आवाज़ की, देखो जो इस टाइम आवाज़ आ रही है, क्योंकि अभी गाड़ी मैंने कोल्ड स्टार्ट करी है, बिल्कुल ठंडी है, तो अभी जो आवाज़ मिल रही है ना, ये आवाज़ है एक नंबर एकदम सुरीली, ठीक है। लेकिन सीन ये है कि जब ये गाड़ी 10 से 15 किलोमीटर रन होती है, उसके बाद जब हीट प्रोड्यूस होती है इंजन के अंदर, उसके वजह से आवाज़ जो है वो मुझे थोड़ी सी आवाज़ में बताऊँ आपको ऐसी लगती है जैसे मेरी गाड़ी के टैप पे ढीले हो गए हैं, रॉकर ढीले हो गए हैं, पता नहीं क्या चीज़ें हो गई हैं। तो वो चीज़ें क्यों हो जाती हैं, जब वॉल क्लियरेंस बढ़ जाता है। कम हो जाएगा तो आपकी गाड़ी दब के चलेगी, और दब के चलेगी तो आपको मज़ा नहीं आएगा। लेकिन मेरी गाड़ी क्या दब के नहीं चल रही है, सो इसके अंदर क्या हो रहा है, आवाज़ जो है थोड़ी सी ज़्यादा मतलब बढ़ के आ रही है। दैट्स वाई मैं सोच रहा हूँ कि इसकी सर्विस भी कराई जाए और इवन ये चेक भी कराई जाए कि क्या हुआ है इसमें। तो जैसा भी जो भी होगा आपको मैं आपको दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, जो सर्विस वाली होगी। आज की वीडियो में खाली मैं आपको इसके रिजल्ट चेक कराता हूँ कि अभी जो है आवाज़ आप चेक कर सकते हैं, एकदम जेन्युइन आवाज़ है गाइस, ट्रस्ट मी, एकदम जेन्युइन आवाज़ है। और साथ में एक टक टक की आवाज़ आ रही है, देखो ये टक टक टक, ठीक है। तो ये टक टक की आवाज़ कैसे आ रही है, देखो ये आप सुनो आवाज़, आ रही है आवाज़। तो ये आवाज़ नेचुरल होती है, जेन्युइन होती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि भैया टक टक आवाज़ आ रही है, तो भाई इस आवाज़ को आप अवॉइड करो, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी जो हेड से आवाज़ आने वाली होती है वो दिक्कत वाली हो सकती है, लेकिन आप जो है वो चेक करा सकते हो। तो पहले मैं चलता हूँ अपने मतलब मोटो ब्लॉक सेटअप लगा के चलते हैं जहाँ पे मुझे जाना वो, फिर वहाँ से ऑयल परचेस करेंगे रास्ते में से, फिर उसके बाद गर्म हो जाएगी, आपको चेक कराऊंगा और करेंगे वीडियो क्लोज, ठीक है। स्ट्रेट सो गाइस फिलहाल मैं निकल चुका हूँ अपनी बाइक को लेकर, अपनी खुशी को लेकर। तो भाई मेरे को ना एक चीज़ समझ में नहीं आ रही कि यार ये शायद इस बाइक में जो BS6 बाइक आ रही है इनमें मतलब ये दिक्कत है, या फिर ये नेचुरल है, या फिर देखते हैं भाई क्या सीन है। क्योंकि हमने इसको मतलब स्टार्टिंग में ही रगड़ दिया लॉन्ग राइड पर, या तो हो सकता है इसके वजह से, क्योंकि लंबा स्ट्रेच मारा है हमने 200-250 किलोमीटर एक बारी में चलाया, खींच के चलाया, जिसके वजह से हो सकता है कि वॉल क्लियरेंस की जो आवाज़ आ रही है बढ़ने की वजह से, शायद हो सकता है उसकी वजह से हो। बाकी जैसा भी होगा वो जो
मतलब पता करेंगे भाई एक्सपर्ट से कि भाई दिक्कत क्या आ रही है, किस वजह से हो रहा है, ठीक है ना। तो अभी सीन ये है कि अभी तो फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ अपना एक छोटा मोटा काम वो निपटाने, उसके बाद सलीम भाई के पास जाऊँगा, फिर उसके बाद ऑयल ख़रीदूँगा, देन उसके बाद सर्विस होगी इसकी, लेकिन सर्विस की वीडियो मैं आप लोगों के लिए अलग से बनाऊँगा। तो भाई अभी जो है थोड़ा ट्रैफिक कम है, तो मैंने कहा यहाँ पे मोटो व्लॉग करा जाए और आप लोगों को एक चीज़ मेरे को ध्यान में बताई जाए कि देखो ये जो बाइक है ना BS6, वैसे तो 1.5 लीटर 1 लीटर सब बोलते ही हैं, मैंने भी बताया कि आपको 1 से 1.5 लीटर पेट्रोल रहना चाहिए भाई। वो इसलिए रहना चाहिए कि आपकी बॉडी के अंदर मतलब जो फ्यूल पंप है वो सूखा ना चले, सिर्फ इस वजह से। लेकिन बात ये कि फ्यूल पंप जो है वो आधे लीटर पे काम करता है कि नहीं करता? जी हाँ दोस्तों, मैंने खुद फील किया है कि आधे लीटर पे भी वो फ्यूल पंप जो है प्रॉपर काम करता है। इवन अगर आधे लीटर से भी कम होगा तो भी फ्यूल पंप काम करेगा, बट मैटर ये करता है कि फ्यूल पंप सूखा नहीं चलना चाहिए। कि देखो मेरे को ना इससे लॉन्ग राइड तो करनी है एक्सट्रीम वाली, और आने वाले टाइम में और लंबी लंबी राइडें करनी है इस बाइक से, जो मेरी प्लानिंग है। इसी वजह से मैंने ये बाइक परचेज़ करी थी। तो अभी सीन ये है कि मैं सोच रहा हूँ इसके, आपको बता रहा हूँ कि मैं ये सोच रहा हूँ कि इसके जो फ्रंट वाले शॉक अब्जॉर्बर हैं ये चेंज करे जाएँ, कंप्लीट टी जो है चेंज करी जाए, और आगे का जो अलॉय व्हील है वो भी चेंज करा जाए, और इसमें डाला जाए पैशन एक्स प्रो का जो पूरा कंप्लीट सेटअप होता है वो डाला जाए इस बाइक के अंदर। बिकॉज इसके अंदर डिस्क ब्रेक मैं चाह रहा हूँ कि इंस्टॉल हो जाए, क्योंकि ये बाइक जो है भाई लॉन्ग राइड के लिए मैंने ली है, और लॉन्ग राइड पे कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इसके अंदर डिस्क ब्रेक होना ज़रूरी है, क्योंकि यार लॉन्ग राइड पे मतलब डिस्क ब्रेक सही काम करेगी। वैसे तो ये भी सही काम करती है, इसमें IBS है, इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम, बट मेरे को ना कहीं मतलब ये लगता है कि डिस्क ब्रेक होना चाहिए, ठीक है ना। वैसे तो अभी तक स्प्लेंडर के अंदर अपडेट हो गया आया नहीं कंपनी से, बट हाँ ये है कि एज सुन एज पॉसिबल जल्दी आएगा ये अपडेट, क्योंकि प्लैटिना BS6 जो है उसके अंदर ABS भी आ गया, एंटी ब्रेकिंग सिस्टम, और प्लस उसके अंदर डिस्क ब्रेक तो है ही, ठीक है ना। तो वो काफ़ी ज़्यादा मतलब अपग्रेड हो चुकी है अगर कंपेयर करूँ मैं इससे, ठीक है ना। तो चलो भाई हम भी थोड़ा सा साइड से ही निकलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद एक शांति वाले एरिया में पहुँच के आपको मैं दिखाता हूँ कि मेरी बाइक में आवाज़ कैसी आ रही है। चल भाई चल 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 चल। ओ भाई व्हीली, ओए आज मार लेता नहीं व्हीली जितनी मारनी है, सर्विस के बाद कोई व्हीली नहीं है। ब्राउन मुंडे तो भाई मैं आ चुका हूँ बिल्कुल शांत स्वभाव वाले एरिया में। तो भाई देखो अब मैं आपको सुनाता हूँ आवाज़, आप भी क्या याद रखोगे, तो इसके लिए मुझे निकालना पड़ेगा अपना फ़ोन, क्योंकि उससे ज़्यादा आपको आवाज़ प्रॉपर सुनाई देगी। क्योंकि मेरे जो मोटो व्लॉग का जो माइक है ना, मतलब हेलमेट वाला सेटअप है, इसका माइक तो अंदर है हेलमेट के अंदर, और आवाज़ चाहिए मैं बाहर। तो पहले तो मैं आपको ये देख रहे हो डोमिनार, एक मिनट, ये देखो पहले तो आवाज़ सुनो, टक टक कर रही है, ये नॉर्मल है, ठीक है। अरे भाई अब हेड के बाद आवाज़ सुनो, आवाज़ ध्यान सुनना, चर आ रही आवाज़, उधर चलता हूँ लेकर, चटर चटर सी कर रही है यार हल्की हल्की। एक तो इसका पहले ना ये बंद करो सेंसर, आवाज़ आ रही चर, जैसे कुछ, जैसे मान लो कुछ ढीला हो गया है, बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा लेकिन आवाज़ आ रही है। अब हो सकता है कि ऑयल ख़राब हो रहा हो इस वजह से आ रही हो, या हो सकता है सच में जो चीज़ मैं मतलब फील कर रहा हूँ, जैसे कि आपको बताया मैंने कि वॉल क्लियरेंस ज़्यादा बढ़ने की वजह से आवाज़ आती है, तो वो भी हो सकती है। लेकिन आवाज़ जो है आ रही है, आवाज़ मतलब जब ठंडी होती है तो आवाज़ थोड़ी कम होती है, बट गर्म होने के बाद आवाज़ थोड़ी बढ़ जाती है, मतलब 100 में से बोलूँगा कुछ 20% या 30% आवाज़ बढ़ के आती है, ठीक है ना। तो ये चीज़ है, बाकी ओके चल रही है गाड़ी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। गर्म इसलिए करी क्योंकि आप लोगों को दिखानी थी आवाज़ से दिक्कत क्या आ रही है। अब चलते हैं फटाफट से इसका इंजन ऑयल लेने, पहले मोबाइल को बंद करें यहाँ से।
तो आप चलते हैं इंजन ऑयल लेने, और एक छोटा सा काम है। अभी फ़िलहाल मैं साकेत कोर्ट के पास खड़ा हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं ये साकेत कोर्ट वाला एरिया है, ठीक है। और पहले मैं चलता हूँ यहाँ से साकेत, वहाँ से छोटा सा काम है, मतलब छोटा काम के सामान लेना है कुछ, तो वो लॉन्ग राइड पे यूज़ करूँगा मैं, और उसको लेकर निकलते हैं फिर ऑयल की दुकान पर, ठीक है। तो चलो। A few moments later. सो गाइज दिस इज़ ऑयल, देख सकते हैं आप, मोटूल 3100 गोल्ड, और इसकी जो ग्रेड है 20W50 है। ये जो है सेमी सिंथेटिक है, ठीक है। और जो है फुल्ली सिंथेटिक जो होता है वो मैं यूज़ करता हूँ अपनी डोमिनार में 7100, ठीक है। जैसे 3100 है ऐसे 7100 आता है। और बाकी ये जो है मैं अपनी स्प्लेंडर में यूज़ करने वाला हूँ, पिछली बार भी मैंने यूज़ किया था, अभी भी यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। तो चलो मिलते हैं आगे। तो गाइज़ जैसे कि आपने देखा मैंने ऑयल ले लिया है, और ऑयल का मैंने ग्रेड बता दिया जो मैं यूज़ करने वाला हूँ और जो यूज़ करता हूँ इस बाइक के अंदर। देखो पता है क्यों? क्योंकि तो गर्मी है, दूसरी चीज़ ये है कि इससे मैं जाता हूँ लॉन्ग राइड पे, ठीक है ना। लंबे लंबे स्ट्रेच होते हैं, लोकल चलना नहीं होता, इस वजह से मैं इसमें सेमी सिंथेटिक यूज़ करता हूँ। और अगर आप भी मेरी तरह लॉन्ग राइड करते हो, लॉन्ग राइड इन द सेंस कि आप फील्ड में जॉब करते हो और आपको पता है डेली कि आपकी गाड़ी 100-200 किलोमीटर नॉर्मली चलनी है, 150 किलोमीटर चलनी है, 100 किलोमीटर का चलनी है आपकी गाड़ी डेली, तो आप जो है भाई यही वाला ऑयल यूज़ करो, ठीक है। और मतलब ये ऑयल ऐसा होता है गर्मी के अंदर, क्या होता है कि इसकी जो चिकनाहट होती है वो कम नहीं होती है। क्या बात है भाई, हैवी ड्राइवर हो रहा है, तो इसकी जो चिकनाहट है वो कम नहीं होती है बिल्कुल भी, इस वजह से मैं ये वाला यूज़ करता हूँ। नॉर्मल ऑयल जो होते हैं वो यूज़ नहीं करता, क्योंकि नॉर्मल ऑयल का क्या होता है, गर्म होने के बाद ना जो लूब्रिकेंट होती है ना वो थोड़ी कम हो जाती है, मतलब चिकनाहट जो होती है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से जो आपस में पार्ट टकराने की वजह से दिक्कत हो जाती है। फिर मैं चाहता हूँ कि यार अगर सही यूज़ कर रहे हैं तो ढंग का यूज़ करें, क्यों। तो चलो भाई इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, और लॉन्ग राइड में जाने वाला हूँ, कहाँ जाने वाला हूँ वो अगली वीडियो मिलेगी आपको, मतलब पता चल जाएगा। और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय, लव यू ऑल, राइड हार्ड, राइड सेफ, बड़ों की इज्जत करो, खुश रहो, बाय बाय।